नमस्कार दोस्तों। सर्दी, खांसी और जुकाम से हैं परेशान तो अपनाइए 15 घरेलू नुस्खे। सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है। इस मौसम में सबसे बड़ी समस्या सर्दी, खांसी और जुकाम की रहती है। गले में दर्द और फ्लू की दिक्कत भी आम बात है। ऐसे में हम आपको बता रहे हैं 15 घरेलू नुस्खे जो करेगा रामबाण का काम। खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकती है। लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टर के पास नहीं जाते। हमारी ही किचन में कई ऐसे घरेलू नुस्खे छिपे होते हैं जिनसे खांसी जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां फुर हो जाती है। तो आइए हम आपको बताते हैं खांसी जुकाम में रामबाण ये 15 घरेलू नुस्खे। पहला, शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची और कुछ नींबू के रस की बूंदें डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। आपको खांसी जुकाम में काफी राहत मिलेगा। सेकंड, जितना हो सके गर्म पानी पिएं। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। थर्ड, हल्दी वाला दूध। बचपन में सर्दियों में नानी दादी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफी फायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करता है। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेजी से आराम पहुंचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज मौजूद होती है जो कि इन्फेक्शन से लड़ती है। इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षणों में आराम पहुंचाती है। नेक्स्ट पॉइंट, गर्म पानी और नमक से गरारे। गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुकाम के दौरान काफी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। यह भी काफी पुराना नुस्खा है। नेक्स्ट पॉइंट, शहद और ब्रांडी। ब्रांडी तो पहले ही शरीर गर्म करने के लिए जानी जाती है। इसके साथ शहद मिक्स करने से जुकाम पर काफी असर होगा। नेक्स्ट पॉइंट, मसाले वाली चाय। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुकाम में काफी राहत मिलती है। नेक्स्ट पॉइंट, आंवला। आंवला में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो कि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में इजाफा करता है। नेक्स्ट पॉइंट, अदरक, तुलसी। अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट, अलसी। अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें और उसमें नींबू का रस और शहद भी मिलाएं और इसका सेवन करें। जुकाम और खांसी में आराम मिलेगा। अदरक और नमक। अदरक को छोटे टुकड़ों में काटें और इसमें नमक मिलाएं। इसे खा लें। इसके रस में आपको गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। लहसुन। नेक्स्ट पॉइंट है लहसुन। लहसुन को घी में भून लें और गरम गरम ही खा लें। यह स्वाद में खराब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। गेहूं की भूसी। जुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप ये नुस्खा अपना सकते हैं। आप गेहूं की भूसी का भी प्रयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और कुछ नमक लेकर पानी में मिलाकर इसे उबाल लें और इसका काढ़ा बना लें।
इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत आराम मिलेगा। हालांकि जुकाम आमतौर पर हल्का फुल्का ही होता है, जिसके लक्षण 1 हफ्ते या इससे कम समय के लिए रहते हैं। गेहूं की भूसी का प्रयोग करने से आपको तकलीफ से निजात मिलेगा। नेक्स्ट पॉइंट है अनार का रस। अनार के जूस में थोड़ा सा अदरक और पीपली का पाउडर डालने से खांसी को आराम मिलता है। काली मिर्च, तो नेक्स्ट है काली मिर्च। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं, आराम मिलेगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, गर्म पदार्थ का सेवन करें। सूप, चाय, गर्म पानी का सेवन करते रहें। ठंडा पानी, मसालेदार खाना आदि से परहेज करें। नेक्स्ट है गाजर का जूस। सुनने में अटपटा सा लगता होगा आपको, लेकिन खांसी जुकाम में गाजर का जूस काफी फायदेमंद होता है, लेकिन बर्फ के साथ इसका सेवन न करें। तो ये थी 15 उपाय जो आप सर्दी, खांसी, जुकाम होने पे आप इस घरेलू नुस्खे को अपना सकते हैं और इससे निजात पा सकते हैं। अगर आपको मेरे ये बताए हुए घरेलू नुस्खे उपयोगी लगते हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। वीडियोस को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू।